जिससे भी पूछो थार का बाप कौन है तो सब लोग डिफेंडर का ही नाम लेते हैं। दोस्तों क्या सच में थार का बाप डिफेंडर है? चलो आज पता करते हैं। चलो आज थार वर्सेस डिफेंडर में ऑफ रोडिंग टेस्ट करवाते हैं। जो जीता वही बाप होगा। लेकिन उसे देखने से पहले डिफेंडर लवर्स वीडियो को लाइक करें और थार लवर्स वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। तो पहले डिफेंडर की ऑफ रोडिंग। अब थार की ऑफ रोडिंग। इस टेस्ट का विनर कौन है? कमेंट